નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો વેબ ડિજિટલ এড્યુકેશનમાં આપનું હાર્દિક સ્વાગત છે આજે આપણે ધોરણ 11 વિષય હિન્દી ચેપ્ટર 11 ના સ્વાધ્યાયના સોલ્યુશનની સંપૂર્ણ ચર્ચા કરીશું તો જો તમે ચેનલમાં નવા હોઈ તો ચેનલને સબસ્ક્રાઇબ કરી દો જેથી તમામ વિષયની માહિતી તમને મળતી રહે તો ચાલો શરૂ કરીએ ચેપ્ટર 11 નીતિ કે દોહે प्रश्न एक निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दिए गए विकल्पों में से उचित विकल्प चुनकर पूरा वाक्य फिर से लिखिए प्रश्न एक बिना पानी के सब कैसा होता है जिसका उत्तर आएगा बिना पानी के सब सुना होता है प्रश्न बे वसंत ऋतु का नाता किसके साथ था इसका उत्तर आएगा वसंत ऋतु का नाता पीक के साथ है प्रश्न त्रन रहीम जिन्हा की तुलना किससे करते हैं? जिसका उत्तर आएगा पागल से करते हैं। प्रश्न चार रहीम के अनुसार पशु से नीचा कौन है जिसका उत्तर आएगा रहीम के अनुसार पशु से नीचा वह है जो कुछ नहीं देता है આગળ વધતા પહેલા અમારી એપ્લિકેશન છે વેદ ડિજિટલ એજ્યુકેશન જેને ગૂગલ પ્લે સ્ટોર પરથી ઇન્સ્ટોલ કરો ઇન્સ્ટોલ કર્યા બાદ ઓપન બટન પર ક્લિક કરીને અહીં તમારો મોબાઈલ નંબર એન્ટર કરીને સેન્ડ ઓટીપી પર ક્લિક કરો ત્યારબાદ આ પ્રકારનું પેજ ઓપન થશે અહીંથી તમે ગુજરાત સરકાર દ્વારા પ્રકાશિત એકમ કસોટીના પેપર સોલ્યુશન આ ઉપરાંત અહીંથી તમને તમામ ઇમ્પોર્ટન્ટ માહિતી અને બોર્ડ દ્વારા પ્રકાશિત પેપરના સોલ્યુશન તદુપરાંત અહીંથી યુટ્યુબ વિડીયોઝમાં તમને જે તે ધોરણના પ્રકરણ વાઇઝ સોલ્યુશન જેમાં પાઠની સમજૂતી સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન આ રીતે તમામ પ્રકારના વિષયની માહિતી તમને અહીંથી મળતી રહેશે તો આ માહિતી તમારા મિત્રો કે સગા સંબંધીઓને શેર કરો તો ચાલો આગળ વધીએ પ્રશ્ન બે નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે ઉત્તર એક એક વાક્યમે લિખીએ प्रश्न एक रहीम के अनुसार बड़ा कौन है जिसका उत्तर आएगा रहीम के अनुसार बड़ा वह है जो उसी तरह गरीबों का भला करे जैसे श्री कृष्ण ने सुदामा का भला किया था प्रश्न बे कवि दीप के दृष्टांत द्वारा क्या कहना चाहते हैं? इसका उत्तर आएगा कवि दीप के दृष्टांत द्वारा यह कहना चाहते हैं कि दीपक के जलने पर घर में उजाला और उसके बढ़ने पर अंधेरा हो जाता है उसी तरह बचपन में पुत्र परिवार को आनंदित करता है पर बड़ा होकर कपूत निकलने पर वह की प्रतिष्ठा पर नष्ट कर देता है प्रश्न त्रन कवि के अनुसार दीन बंधु कौन है जिसका उत्तर आएगा कवि के अनुसार जो दिनों पर दया करता है वह दीन बंधु अर्थात ईश्वर के समान होता है प्रश्न चार रहीम ने किन लोगों को पशु से भी बदतर बताया है जिसका उत्तर आएगा रहीम कहते हैं कि आवास पर रीज कर हिरन अपना शरीर दे देता है पर वे लोग पशु से भी बदतर है किसी पर रीजने के बावजूद उसे कुछ नहीं देते प्रश्न तरह निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दो तीन वाक्यों में लिखिए प्रश्न एक संगीत का नतीजा कैसा होता है जिसका उत्तर इस प्रकार है आप वीडियो को पोस्ट करके पढ़ सकते हो प्रश्न बे रहीम कि बड़ा आदमी कहते हैं जिसका उत्तर आएगा कवि कवि रहीम गरीबों की भलाई करने पर जोर देते हैं वे कहते हैं कि जो लोग गरीबों की भलाई का काम करते हैं वे ही बड़े आदमी है प्रश्न त्रन रहीम जिन्हा हो बावरी क्यों कहते हैं जिसका उत्तर आएगा बोलते समय जीप अक्सर बहक जाती है और कभी कभी कुछ का कुछ मुंह से निकल जाता है इसके कारण वक्त का तो कभी कभी मार भी खानी पड़ जाती है इसलिए रहीम जीवा को बावरी कहते हैं प्रश्न चार कौआ और कोयल का भेद कब खुलता है जिसका उत्तर आएगा कौआ और कोयल सकल सूरत और रंग रूप में एक जैसे दिखाई देते हैं। उनका भेद तब खुलता है जब वसंत ऋतु आती है और कोयल कुहू कर मीठे बोल बोलती है तब पता चल जाता है कि उनमें से कोयल कौन है और कौआ कौन है प्रश्न चार निम्नलिखित पद्यांशों का आशय स्पष्ट कीजिए पहलू पानी गए न उमरे मोती मानस चुना उत्तर आएगा कवि रहीम कहते हैं कि पानी का बहुत महत्व है बिना पानी के न मोती प्राप्त किए जा सकते हैं और न मनुष्य जीवित रह सकता है और न चूना खाने के योग्य चूना बनता है इस दोहे का एक अर्थ यह भी है कि मोती की चमक चले जाने पर मोती न मोती रहता है इज्जत या तेज न रहने पर आदमी न आदमी रह जाता है और बिना पानी के चुना चुना नहीं रह पाता ओछो काम बड़े करे तो न बड़ाई हो रहीम हनुमंत को गिरधर कहे न कोई जिसका उत्तर आएगा कवि रहीम कहते हैं कि यदि कोई छोटा या सामान्य व्यक्ति कोई बड़ा काम करता है तो भी उसकी बड़ाई नहीं होती उसी प्रकार जैसे हनुमान जी पहाड़ उठाकर लंका ले गए थे फिर भी उन्हें कोई गिरधर नहीं कहता है त्रिजु उजियारो लगे बंदे होई। जिसका उत्तर आएगा कवि रहीम कहते हैं कि दीपक के दो गुण होते हैं। एक तो यह कि उसे जलाने पर आसपास उजाला हो जाता है और दूसरा यह कि इसे बुझा देने पर हर और अंधेरा हो जाता है कुपुत्र के बारे में भी इस पंक्ति का उपयोग किया गया है पुत्र के पैदा होने पर परिवार में खुशी छा जाती है पर जो जो वह बड़ा होता है अपनी करतूतों से वह अपने कुल को कलंकित करता रहता है चौथो रहीमन जिहा बावरी कहीं गई सरक पताल आपू तो कहीं भीतर रही जूती खात कपाल जिसका उत्तर आएगा कवि रहीम हमें अपनी जबान पर काबू रखने के लिए कहते हैं वह कहते हैं कि जीप तो पागल की भांति होती है बोलते समय वह काबू में नहीं रहती वह उल्टा सीधा जाने क्या क्या बोल जाती है वह खुद बोलकर तो मुंह के अंदर चली जाती है पर इसका दंड भूगना पड़ता है सिर को उसे जूते खाने पड़ते हैं Thank you.